सबको चाहिए फ्री कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स, बट ढूंढोगे कहां से? YouTube से। तो शेयर कर देना इस वीडियो को। ओके, मॉर्निंग। क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। आप गूगल पे जाकर के सर्च कर लेना BBC साउंड इफेक्ट्स, और वेबसाइट पे आने के बाद आपको 30,000 से भी ज़्यादा साउंड इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। बट एक कैच है कि आप इसको कमर्शियली यूज़ नहीं कर सकते, आप सिर्फ इसको सोशल मीडिया पे ही यूज़ करना। अगर कमर्शियल यूज़ करना है तो freesound.org पे आ जाना, एंड वहाँ पे आप कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो। बस मेक श्योर कि फिल्टर सेक्शन में जा करके वहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्टेड नहीं हो, नहीं तो आप वैसे साउंड इफेक्ट्स का कमर्शियल यूज़ नहीं कर सकते। एक चीज़ कर लो, बस इस वीडियो को सेव कर लो ताकि भूल ना जाओ, और शेयर कर दो अपने जो भी एडिटर और जो भी काम के दोस्त हैं। सी यू इन द नेक्स्ट वन।